हेलो डियर क्लास टेंथ स्टूडेंट्स, अगेन वी आर सिलेक्टिंग इजी चैप्टर ड्यू टू द लॉकडाउन, सो यू कैन अंडरस्टैंड द चैप्टर एंड यू कैन लर्न इजली. द चैप्टर इज 7. द नेम ऑफ द चैप्टर इज साउंड. इन प्रीवियस क्लास क्लास 9th, यू हैव ऑलरेडी स्टडीड अबाउट द टू टाइप्स ऑफ वेव्स एंड यू नो वेव्स व्हाट इज एग्जैक्टली द वेव्स. Oscillating a body, vibrations of the body create a waves. Or you know very well ke about two types of waves you have studied in class 9th. The one is transverse waves, right? And the second is a longitudinal waves. So if you see longitudinal transverse waves propagate only in solid or in the upper layer of a liquid. But longitudinal waves propagate in all the three mediums, in solid, liquid and gases. Now that part is connected with this chapter sound, because sound wave, or you can say simply a sound, is an example of longitudinal wave. Always remember, sound waves, or you can say simply the sound, is an example of a longitudinal waves. So the characteristics is same as the longitudinal waves, means you can say the sound required a medium to travel in all the three mediums, required to travel means without medium sound cannot be travel or cannot be propagate from one point to the another point. So many example in class 6, 7th, na a bell jar experiment, you know, one bell is connected in a bell jar and then vacuumed that particular bell jar, and when you ring the bell you can't hear the sound of bell. It is an example. That is requirement is a medium, material medium, or you can say. And the second important characteristics is sound travel in all the three mediums, solid, liquid and gases. So basically sound को हम लोगों ने फ्रीक्वेंसी के रिस्पेक्ट में डिवाइडेड इनटू द थ्री सेक्शन, मीन्स साउंड को थ्री सेक्शन में डिवाइड किया है अकॉर्डिंग टू देयर फ्रीक्वेंसी रेंज, राइट. आप बोल रहे हैं, मैं बोल रहा हूँ, ठीक है, बर्ड्स हैं और भी चीज़ें हैं जो साउंड प्रोड्यूस्ड करती हैं. कोई भी वाइब्रेटिंग बॉडी है अगर, तो वो साउंड प्रोड्यूस्ड करती भी है, और कुछ साउंड ऐसे भी प्रोड्यूस्ड करती है जो ह्यूमन ईयर कैच नहीं कर पाते. तो उसी के रिस्पेक्ट में कुछ फ्रीक्वेंसी चेक की गई है. नाउ एज पर द रूल ऑफ दिस कि इफ द फ्रीक्वेंसी ऑफ एनी ऑसिलेटिंग बॉडी इज लेस देन 20, सो वी कैन से दैट प्रोड्यूस द इंफ्रासोनिक वेव. इफ द फ्रीक्वेंसी रेंज लाई बिटवीन 20 हर्ट्स टू 20,000 हर्ट्स, यू कैन से दैट इज द ऑडिबल साउंड. Or you can say the human ear can catch the frequency range between 20 hertz to the 20,000 hertz. You know very well about in the junior classes also about this all three things. But remind important hai, aur course bhi yahi se shuru kiya gaya hai class 10th mein. And the second is if the frequency range is above 20,000 hertz, the human ear can't hear this sound, that is called the ultrasound. तो सिर्फ एक ही तरह की रेंज ह्यूमन बीइंग के ईयर्स जो है वो कैच कर सकते हैं, द रेंज बिटवीन द 20 हर्ट्स टू द 20,000 हर्ट्स. अब अगर हम वी गो एज पर द बुक, द फ्रीक्वेंसी रेंज ऑफ साउंड इज ऑलरेडी आई हैव डिस्कस्ड अबाउट यू दैट द साउंड इज लाइक दिस. द ऑडिबल रेंज ऑफ अ नॉर्मल ह्यूमन बीइंग इज 20 हर्ट्स टू द 20,000 हर्ट्स. इफ यू move down in the book, you can again see the sound having right frequency less than 20 hertz are called the infrasonic, right, and the sound having frequency more than 20,000 hertz are called ultrasonic or ultrasound, you can say. So so many things sound can be generated whose frequency lies below 20 hertz or above 20 kilohertz, means lie between वो इंफ्रासोनिक की बात करें हम लोग या अल्ट्रासोनिक की बात करें. ऑल द ह्यूमन नॉर्मली डू नॉट हियर इट. इट कंट्रास्ट सम डॉग्स हियर फ्रीक्वेंसी एज हाई एज 30 किलो हर्ट्स, मीन्स डॉग्स कैन हियर द अल्ट्रासाउंड्स एंड देयरफॉर कैन रिस्पॉन्ड टू डॉग विजल्स दैट ह्यूमन कैन नॉट हियर,
राइट, इस तरह की विजल डिजाइन की गई थी, दैट इज इन द फीट उसका नाम दिया गया था हमने गाल्टन, गाल्टन विजल, दिस विजल्स आर कॉल्ड गाल्टन विजल, ये नाम दिया गया था. बैट कैन हियर इवन हायर फ्रीक्वेंसी एंड डिपेंड ऑन हायर फ्रीक्वेंसी साउंड राइट फॉर लोकेटिंग द प्री एंड नेविगेटिंग. जो बैट्स होते हैं वो आपने देखा है नाइट में फ्ली करते हैं, फ्लाई करते हैं, और आपने देखा किसी ऑब्स्ट्रक्शन से वो कभी टकराते नहीं, बिकॉज ऑफ दैट दे ऑलवेज प्रोड्यूस द अल्ट्रासाउंड वेव्स. एंड अल्ट्रासाउंड वेव्स अगर सामने कोई ऑब्स्ट्रक्शन है तो उससे रिफ्लेक्ट होकर के वापस बैट्स इसको रिसीव करते हैं, और उनको ये आइडिया हो जाता है कि कितने डिस्टेंस पर कोई ऑब्स्ट्रक्शन है, एंड देन बैट्स चेंज देयर पाथ. ये बेसिकली एग्जाम्पल्स गिवन हैं हमारे पास कुछ, तो इनको अच्छे से समझना चाहिए. और कुछ और इम्पॉर्टेंट पॉइंट हैं, द ब्रेन इंटरसेप्ट्स द फ्रीक्वेंसी, इंटरप्रेट्स द फ्रीक्वेंसी डिटेक्टेड बाय द ईयर प्राइमरीली इन टर्म्स ऑफ द सब्जेक्टिव क्वालिटी कॉल्ड पिच राइट. द प्योर टोन विद लार्ज फ्रीक्वेंसी और यू कैन सी द हाई फ्रीक्वेंसी इज कॉल्ड इज हाई पिच्ड. लो पिच्ड और हाई पिच्ड के बारे में हम नेक्स्ट इसके सेक्शन में भी स्टडी करेंगे. Now the one most important property of reflection of sound is the most important property of sound is a reflection of sound. A very very fine example given in your book and mostly easiest example यही हम लोग इसको देते हैं. We are using a two pipe, right? And near a one pipe we placed a stopwatch, or you can say the other things produce the sound, and the second on the second side we can place the ear in front of this pipe, and you can hear the sound tick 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 on this particular section, when means that the sound is enter from the pipe of AC, and then after reflection of this wooden board that the sound reach to this pipe, or you can hear this pipe, and you can hear the sound coming from the pipe. So that arrangement shows that the sound is reflect. तो sound reflect होती है, ये बात हमें पता चल जाती है. अगर sound reflecting का time increase हो जाए, means sound produced and apply on a particular obstruction and then return back to the human being, और अगर इसमें आपका टाइम 0.1 सेकेंड के आसपास अगर लग रहा है साउंड के जाने और आने में, देन यू कैन से आ इको इज प्रोड्यूस्ड. सो द प्रोडक्शन ऑफ एंड कंडीशन ऑफ इको इज एन इको इज द फिनोमेनन ऑफ रेपिटेशन ऑफ साउंड ऑफ ए सोर्स बाय रिफ्लेक्शन फ्रॉम एन ऑब्स्टिकल. दैट इज अ वेरी सिंपल डेफिनेशन. मैं एक एग्जाम्पल अक्सर बच्चों को देता हूँ, it's a very homely example, you can everyone you have to realize about the echo. वैसे भी students feel तो करता है, but मतलब उसको पता तो है, but define करने के लिए हमने बोला ही है कि repetition of sound, और अगर वो repetition of sound के time interval में 0.1 second का difference आ रहा है, then you can say echo is produced. इसका एक बड़ा basic example लेते हैं. आपके घर पर आपने देखा होगा, कभी ना कभी लाइफ में ऐसा एक्सपीरियंस किया होगा कि ड्यूरिंग वाइट वॉश रूम को एम्प्टी कर दिया जाता है, रूम से सारा सामान हम बाहर निकाल देते हैं राइट, एंड देन उसके बाद आप रूम में जाते हैं तो एक इको प्रोड्यूस्ड होता है ना. अब छोटे जब हम छोटे थे तो हम साउंड भी प्रोड्यूस्ड कर देते हैं, लाइक हो, तो लाइक आप करते थे हो, तो वो इको करती थी साउंड, है ना. हाँ हाँ, आम लैंग्वेज में इन्हें सिंपल लैंग्वेज हम कहते हैं, आवाज़ जो है आज गूंज रही है, दैट इज़ द इको साउंड प्रोड्यूस्ड हो रही है. एंड तो दैट इज़ पार्ट ऑफ इको. रिफ्लेक्शन के रीज़न से अगर टाइम इंटरवल इंक्रीज हो जाता है तो वी कैन से दैट इज़ अ प्रोड्यूसिंग ऑफ इको. सो एन इको इज प्रोड्यूस्ड ओनली इफ द डिस्टेंस बिटवीन द ऑब्स्टिकल, जो मैंने आपसे बात अभी बोली थी उसी को हम कंटिन्यूशन में अगर लेकर के चलें, दैट अगेन कंडीशन इज गिवन द रिफ्लेक्शन साउंड एट लीस्ट 0.1 सेकेंड टू रीच द सोर्स. तो ये बात याद रखनी है. अब इसमें होता क्या है कि एक्चुअली हम अगर इको की बात करते हैं तो इको के बात के रिस्पेक्ट में हाउ टू कैलकुलेट
द डिस्टेंस एंड टाइम एंड समथिंग, कैसे डिस्टेंस करते हैं. सपोज यू हैव प्रोड्यूस्ड अ साउंड फ्रॉम पॉइंट ए टू पॉइंट बी, राइट. साउंड विल गो एंड देन रिफ्लेक्ट रिटर्न टू दिस पॉइंट. मीन्स सपोज द डिस्टेंस बिटवीन ए एंड बी इज डी. सो वी ऑल नो वेरी वेल स्पीड इक्वल्स टू डिस्टेंस अपॉन टाइम. सो स्पीड बी सपोज वी एंड द डिस्टेंस बाई अप. डिस्टेंस जाने का टाइम और आने का टाइम दोनों कैलकुलेट होगा. सो ऑलवेज राइट डाउन 2D. इन साउंड चैप्टर इफ द टॉपिक इज रिलेटेड टू द इको और द नेक्स्ट टॉपिक इज रिवर्बरेशन, वो अभी बात करेंगे आपसे. सो डिस्टेंस इज ऑलवेज टेकन एज ए वी इक्वल्स टू 2D बाई टी. सो दैट अगेन गिवन इज परसिस्टेंस ऑफ हियरिंग और यू कैन से हाउ टू कैलकुलेट दिस this echo, how to calculate the echo sound and the distance is covered. तो देखिए put हमने put किया. We all knows very well the speed of sound in a normal room temperature is 340 meter per second. और हमने बोला echo produced होगा 0.1 second में. तो d आता है हमारे पास 17 meter. If ये देखें तो इसका मतलब अगर कोई room and large है, बड़ा room है, 17 meter long room और उसके जाने जाने में 17 मीटर की डिस्टेंस कवर हो रही है. फॉर एग्जाम्पल यू कैन से योर स्कूल ऑडिटोरियम एज अ लार्ज रूम, राइट, एंड द साउंड रिफ्लेक्ट ऑन अ पर्टिकुलर वॉल. सो वहां पर क्या प्रोड्यूस्ड होता है? इको प्रोड्यूस्ड होता है, राइट. बट आप कहेंगे कि सर हमारे स्कूल में तो इको प्रोड्यूस्ड नहीं होता, हमने देखा है, ऐसा फील किया है. तो बेटा ये किसी भी लार्ज रूम में इको प्रोड्यूस्ड ना हो, इसके लिए उस पूरे एरिया को, उस पूरे रीजन को हमें बनाना पड़ता है एकॉस्टिक रूम टाइप में. तो ये एकॉस्टिक रूम टाइप क्या होता है, इसको भी हम लोग फील करें, इसको भी हम लोग समझें. जैसे फॉर एग्जांपल आप सिनेमा हॉल्स में कभी गए होंगे, डेफिनेटली श्योर, किसी बड़े ऑडिटोरियम हॉल में अगर आप गए होंगे, मॉल्स में गए होंगे, तो आप उनकी वॉल को ज़रा देखिएगा, उनके वॉल, उनके सराउंडिंग्स, जो वॉल पे लगा हुआ है उसको ज़रा देखिएगा. बेसिकली जो वॉल पर हम लोग एक्स्ट्रा अप्लाई करते हैं वो एक सॉफ्ट मटेरियल यूज़ किया जाता है. जैसे आपका जो ऑडिटोरियम है वो एकॉस्टिक सिस्टम बेस्ड है, आप उस पर देखेंगे तो प्लाई वर्क, प्लाईवुड वर्क हो रहा है पूरे वॉल्स पर. तो जो सॉफ्ट मटेरियल होता है वो साउंड को एब्जॉर्ब कर लेता है, यानी रिफ्लेक्ट नहीं होने देता है. सिनेमा हॉल्स में अगर आप जाते हैं तो आप देखिएगा उसकी वॉल पर आपको कुछ अच्छा कर्टेन्स या कुछ अच्छे से शनील के क्लोथ से उसकी कवरिंग, कुछ अच्छे से वुडन डिजाइंस, और फ्लोर पर देखेंगे तो कारपेट यूज़ होगा, चेयर्स सॉफ्ट मटेरियल यूज़ होगी, स्क्रीन के सामने आसपास कभी फील करिएगा, साइंस इज ऑलवेज सराउंडिंग ऑफ यू. सो आप इफ़ यू रियलाइज कि यस, हाँ बिल्कुल सही कह रहे हैं, आप बिग बाज़ार घूम रहे हैं तो वहाँ रूम तो ज़रूर लार्ज है, बट वो वहाँ पर मटेरियल ऐसे हैं जैसे कहीं पर क्लोथ्स हैं, कहीं है ना ड्रेस मटेरियल्स हैं, कहीं प्लास्टिक मटेरियल है. तो इसी तरह तो आपके घर पर भी होता है. एक रूम में जब मैंने बोला था आपने वाइट वॉश के, ड्यूरिंग वाइट वॉश जब सारा सामान हम आउटसाइड द रूम प्लेस कर देते हैं मोस्ट ऑफ द टाइम, और रूम इज़ एम्प्टी. रूम इज़ एम्प्टी मीन्स नाउ द साउंड रिफ्लेक्ट ईजिली, एंड वेन द गुड्स एंड फर्नीचर्स आर अवेलेबल इन ए रूम, तो साउंड्स एब्जॉर्ब थ्रू ऑल दीज मटेरियल्स. तो ये जो सॉफ्ट मटेरियल्स हैं इन सब के थ्रू साउंड्स जो है वो क्या होती है, एब्जॉर्ब हो जाती है. इसके बाद हमारे पास, हम लोग यूज़ ऑफ इकोज के अलावा एक वर्ड यूज़ होता है रिवर्बरेशन. हम लोग है ना आर्टिकुलेट साउंड ऑफ द कंडीशन ऑफ इको इज दैट द रिफ्लेक्टिंग सरफेस शुड एट ए मिनिमम डिस्टेंस 34 मीटर फ्रॉम द साउंड. तो ये ऐसा होता है कि तो रिवर्बरेशन की बात जो मैं जैसे आपसे कर रहा हूँ, समथिंग गोइंग रॉन्ग इन माय पेन. यस, सो मैं आपसे बात कर रहा था रिवर्बरेशन की. तो रिवर्बरेशन के रिस्पेक्ट में मैं अगर आपसे बात करूँ तो बेटा ये होता है कि कहीं हिल स्टेशन पर या हिली एरियाज पर एक साथ दो साउंड आपको प्रोड्यूस्ड सुनाई देती हैं, एक साथ दो दो सुनाई देती हैं. आपने एक हिल स्टेशन पर खड़े होकर जोर से कहा हो तो वो आपको टू टाइम्स सुनाई दे रही है, हो
थ्री टाइम्स भी आ जाती है, हो, दैट इज कॉल्ड द रिवर्बरेशन. अब यूज ऑफ इकोसिस्टम्स, दैट इज अ टोटल अगेन अ थियोरिटिकल पोर्शन अगेन. इकोज ऑफ ऑडिबल साउंड दैट वी हियर मे बी नॉसेंस इन मेनी केसेज एज इट ओवरलैप्स विद द ओरिजिनल साउंड. यस, ये होता ही है, जो नॉइज क्रिएट ना हो. जैसे मैंने आपसे बोला, ऑडिटोरियम्स वगैरह में हम लोग सॉफ्ट मटेरियल यूज करते हैं बिकॉज ऑफ दैट कि वो प्रोड्यूस ना हो. सो द डिटर्मिनेशन ऑफ द डिस्टेंस ऑफ रेंज यूजिंग अल्ट्रासोनिक पल्स इज कॉल्ड अल्ट्रासोनिक रेंजिंग. जैसे बैट्स हमने आपको बताया प्रोड्यूस्ड करती हैं, तो ये याद रखिए, जिससे क्या होता है, वो अपने शिकार को, अपने जिसको उसे कैच करना है, और कोई सॉलिड सरफेस है तो वो उससे रिफ्लेक्ट होकर के जब साउंड आती है तो वो उसको कैच कर लेता है. अगेन, डॉल्फिन इज ए मैमल हैविंग ए बॉडी लाइक दैट ऑफ ए फिश एंड मैनी टीथ. दे मेक ऑल सॉर्ट्स ऑफ साउंड्स, ग्रंट्स, चिप्स एंड स्क्वैक्स, यू ऑल नो इन दर ऑलरेडी स्टडी इन बायो, विद विच दे आर नोन टू कम्युनिकेट विद ईच अदर. दे ऑल्सो एमिट अल्ट्रासाउंड पल्सिस, दे हैव ईयर्स विच आर सेंसिटिव टू दीज हायर फ्रीक्वेंसीज, सो दे हियर द इको सेंट बाय ऑब्जेक्ट्स इन देयर पाथ. दैट इज द इम्पॉर्टेंट थिंग. एंड टू अवॉइड फिशिंग नेट्स एंड लोकेट फिशिज फॉर देयर फूड इवन इन मडी वाटर और एट नाइट. एंड फिशिंग बोट और ट्रॉलर इज ऑल्सो प्रोड्यूस साउंड, यू कैन रीड ईजिली. सोनार सिस्टम इज द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थ्योरी for the submarines technology. Sound of navigation and ranging is a technique. Ship or a, you can say the submarines produced ultrasound waves and sent to the downwards direction. And in the solid surface, sound again reflect. And again, we are applying the formula. V is equals to 2D upon T. 2D upon T. सो दैट यू कैन सी कि ये अभी इसकी डेप्थ कितनी है. सो यू नो वेरी वेल द स्पीड ऑफ साउंड, यू नो वेरी वेल कि ये कितने टाइम में रिटर्न होकर के आई. तो आप बड़े आराम से कैलकुलेट कर सकते हैं कि यहाँ से लेके नीचे अगर कोई सॉलिड सरफेस मटेरियल है तो उसकी डिस्टेंस कितनी है. अगेन अप्लाई देखिए, एस इक्वल्स टू डिस्टेंस निकाल सकते हैं वी इंटू टी बाई टू की हेल्प से हम लोग. रडार सिस्टम अगेन कॉन्सेप्ट, द बेसिक कॉन्सेप्ट यूज, जो रडार आप यूज देखते हैं, रडार एक पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी प्रोड्यूस्ड करता है, और अगर उसी फ्रीक्वेंसी से कोई भी एरोप्लेन या कोई भी चीज़ आ रही है तो वो जाने, यानी ये फ्रीक्वेंसी सेंड करता है. उस फ्रीक्वेंसी से अगर कोई ऑब्जेक्ट टकराता है तो रिटर्न होता है, तो आइडिया लग जाता है कि कितनी डिस्टेंस पर कोई एरोप्लेन या कोई और सी चीज़ हमारी आ रही है. सो रडार इज़ ए रेडियो वेव मूविंग विद द स्पीड ऑफ लाइट. अ रडार रेडियो डिटेक्शन एंड रेंजिंग बीम इज फायर्ड टूवर्ड्स द एरोप्लेन, यही मैंने आपसे बोला है, राइट. एंड नाउ यू कैन से द वन इम्पॉर्टेंट सेक्शन इज कम्प्लीट. इन द नेक्स्ट टाइम वी विल डिस्कस अबाउट द सेकेंड पार्ट ऑफ द बुक फ्री और नेचुरल वाइब्रेशंस. एक ही बार में डिस्कस कर लेंगे हम आपसे फ्री एंड नेचुरल वाइब्रेशन. एंड द मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक मोस्टली एग्जाम में अक्सर आता है, दैट इज अ रेजोनेंस इफेक्ट, राइट. Types of resonance and examples of resonance, some examples of resonance, ये most important topic है, अक्सर इसमें से आपको मिल जाएगा. And the last topic भी हम next video में cover करेंगे, that is the characteristics of sound. So sound of three characteristics, that is the loudness, shrillness and timbre, we will discuss in the next video. So please इसको आप concentrate करते रहें. और इसीलिए हमने, सभी टीचर्स ने ये डिसीजन लेकर के इजी चैप्टर आप लोगों के लिए अभी अरेंज किया है कि जो इजी हैं, जो आप इजीली लर्न कर सकते हैं, कॉन्सेप्चुअली आप जल्दी से उसको कैच कर सकते हैं, उन चैप्टर्स को हमने ये कवर अप किया है. तो सो नॉट नेक्स्ट, इन द नेक्स्ट वीडियो वी विल डिस्कस अबाउट द नेक्स्ट टॉपिक. थैंक यू वेरी मच, टेक केयर, गॉड ब्लेस यू ऑल.